नमस्कार, पंजाब इंजीनियरिंग इंदौर में आपका स्वागत है। ये वॉशेबल मशीन है। इसमें आप वेजिटेबल धो सकते हैं, सब्जियां धो सकते हैं। होटल लाइन, कैटरिंग लाइन के लिए अगर आपको ज़्यादा सब्जियां एक वक्त में धोने की आवश्यकता हो, मशीन आपके लिए बहुत उपयोगी है। यहाँ आपको अपना मटेरियल डालना होगा और इसमें आप पानी भरिए, अच्छे से वॉश करिए। वॉश करने के बाद में इसको झाड़े की तरह इस तरह खाली कर सकते हैं और जो इसकी गंदगी निकलेगी, पानी निकलेगा, मेल निकलेगा, तो यहाँ नीचे नल दिया हुआ है, इसको यहाँ से खाली कर सकते हैं। मशीन की ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्प्ले के ऊपर नंबर मिल जाएंगे हमारे। इन नंबरों पर आप कांटेक्ट कीजिए, आपको सारी डिटेल व्हाट्सअप कर दी जाएगी। धन्यवाद।